ये जो वाटर हीटर देख रहे हैं ये 2000 वाट का है और इसकी क्षमता 6 लीटर की है, हैवेल्स का है। तो इसके स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं आप। तो ये हैवेल्स का है और ये कोल्ड वाटर है और ये गर्म पानी का है। और ये बात है और ये मिक्सर है। ये गर्म है, ये कोल्ड का है। ये मिक्स करने का है मिक्सर। तो इसी तरह प्लम्बिंग है और ये इंग्लिश स्पॉट है। सिस्टर से फिट करता